ये धनुषकोडी जो कि इंडिया का सबसे मतलब कि अंतिम छोर है निचली भाग का। जैसा कि हम लोग इंडिया के मैप में भी देखते हैं वैसा ही एकदम सेप आपको देखने को मिल रहा है। ये पूरी तरफ से चारों तरफ से समुंदर, ये देखिए इस कलर, ये समुंदर का कलर अलग है और ये समुंदर का कलर अलग है। मेरे ठीक अगल बगल दो समंदर है, एक राइट एक लेफ़्ट। राइट वाला जो समंदर है वो आपको एकदम ब्लू है और लेफ़्ट वाला ये लाइट ब्लू है, आप लोग देख सकते हैं। और ये आपको इस साइड वाला जो समंदर है ये इंडियन ओशियन है और ये जो समंदर है ये बे ऑफ बंगाल का है जो कि बंगाल की खाड़ी में से निकलता है। पूरा आप लोग देख सकते हैं पीछे, इतना सुंदर नज़ारा आप लोग अपनी ज़िंदगी में एक बार ज़रूर यहाँ पर पधारें। यहाँ पर बहुत अच्छा है, आप लोगों को देखने को मिलेगा। और ये देखिए हमारी गाड़ी आ चुकी है और ये अंकल हमारे हैं जो कि बेंगलोर से हमें लेकर के आए हैं। अंकल हाय बोलिए हमारे चैनल पर। हाय।